नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और टेक यार्ड में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, मेन मुद्दे में आने से पहले आपको मैं बता दूं कि ये वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, तो वॉच इट एट योर ओन रिस्क। तो आज इस वीडियो में मैं मोबाइल फ़ोन्स को लेकर एक भी बात नहीं करूंगा। इस वीडियो में मैं मेनली बात करूंगा पीसी कंपोनेंट्स को लेकर, कैसे पीसी बिल्डिंग करना चाहिए। नहीं, मैं आपको वो नहीं दिखाऊंगा कि पीसी बिल्ड हो रहा है ऐसा कुछ। मैं आपको एक क्लियर आइडिया दूंगा कि कौन से कंपोनेंट में आपको ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहिए और क्यों करना चाहिए। और दोस्तों, इसके बाद और एक बात मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा चैनल अपडेट भी है। हम लोग पीसी कंपोनेंट का जो लिस्टिंग होता है, जैसे कि 50,000 रुपये के अंदर एक पीसी बिल्ड, प्रैक्टिकली पीसी बिल्ड करना पॉसिबल नहीं है क्योंकि बहुत सारे प्राइस टैग होते हैं। तो मैं नॉर्मली एक वीडियो बनाऊंगा जहां पे मैं आपको कंपोनेंट्स का नाम बता दूंगा, जहां पे मेरा जो एक्सपीरियंस है पीसी बिल्डिंग में उसके ऊपर बेस करके मैं आपको बता दूंगा कि कौन सा कंपोनेंट आपको लेना चाहिए, कौन से प्रोसेसर के साथ कैसा जाना चाहिए। तो डिफरेंट जो प्राइस टैग होता है, जैसे कि 20,000, 30,000, 50,000, 1,00,000, 2,00,000, ऐसे बहुत सारे प्राइसिंग के बीच में कुछ बिल्ड लॉग आपको ज़रूर बताऊंगा अपकमिंग कुछ वीडियोस में। तो यहाँ पे मैं आपको तीनों ऑप्शंस देता हूँ। तीनों ऑप्शंस में से आप चूज़ कीजिए कि कौन सा बिल्ड के ऊपर, कौन सा प्राइस रेंज के अंदर में पहला पीसी बिल्ड बनाऊँ। तो ये रहा आपका ऑप्शन, आप ज़रूर चेक कीजिए। और दोस्तों, पहले आते हैं, आपसे थोड़ा सा एक क्वेश्चन है मेरा, वो है कि कौन सा कंपोनेंट आप सोचते हो पीसी बिल्डिंग के टाइम, अगर आप कोई पीसी बना रहे हो, असेंबल कर रहे हो, तो कौन सा कंपोनेंट आप सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानते हो। तो वीडियो को यहाँ पे पॉज कीजिए और आपका आंसर मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए, और उसके बाद मैं मेरा आंसर आपको बताऊँगा। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपने वीडियो को पॉज किया था और उसके बाद आपने जाकर जो आपका आंसर आपने बता दिया, शायद प्रोसेसर या फिर मदरबोर्ड होगा। लेकिन मेरे हिसाब से जो सबसे इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है एक कंप्यूटर असेंबलिंग में, वो है एसएमपीएस, यानी कि जो पावर सप्लाई। अब क्यों? देखिए, आप चाहे तो आप बहुत अच्छा प्रोसेसर खरीद सकते हैं, आप चाहे तो बहुत अच्छा मदरबोर्ड खरीद सकते हैं, 100-200 GB रैम लगा सकते हैं, 10-15 टेराबाइट का हार्ड डिस्क लगा सकते हैं, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। आप चाहे तो 2-3 ग्राफिक्स कार्ड भी वहाँ पे लगा सकते हैं। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है वो है उसका पावर सप्लाई। अब बहुत तरह के पावर सप्लाई मार्केट में अवेलेबल है। कुछ लोकल ब्रांड्स है जो हम लोग को 500 में अब नहीं मिलता है, 1000, 1500 में हम लोग को मिलता है। और कुछ ब्रांडेड है जैसे कि कोर्शियर, कूलर मास्टर, सी सोनिक, और एक कंपनी जो इंडिया में बहुत कम चलता है वो ईवीजे, लेकिन वो बहुत अच्छा कंपनी है। तो ऐसे कुछ कंपनियां हैं जो ब्रांडेड है और जिनका एसएमपीएस लगभग 3-4 हज़ार से स्टार्ट होता है। तो जब पीसी कंपोनेंट हम लोग बनाते हैं तो हम लोग बेसिकली एसएमपीएस को नेगलेक्ट करते हैं। लेकिन आप एक बात सोच लीजिए कि जो आपका कंपोनेंट है, प्रोसेसर हो, मदरबोर्ड हो, जो भी हो, इन सब कंपोनेंट्स को पावर दे रहा है वो एसएमपीएस। तो अगर हाई क्वालिटी का ना हो और सडनली आपके घर में कुछ इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम्स हो, तो बाकी के जो कंपोनेंट्स है, यानी कि प्रोसेसर, मदरबोर्ड, ये सब में कुछ प्रॉब्लम आ सकता है उससे, अगर वो हाई क्वालिटी का ना हो। तो अगर आपका एसएमपीएस हाई क्वालिटी का हो, बहुत अच्छा कंपोनेंट हो, तो डेफिनेटली जब अगर घर में कोई इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम हो या फिर नॉर्मल टाइम में भी, आपका सिस्टम में जो पावर सप्लाई है बहुत ही अच्छा हद तक इवन रहेगा। और ये कंप्यूटिंग में बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली बात है। तो दोस्तों, अब आते हैं पीसी बिल्डिंग गाइड में। तो पहले बता दूं, यहाँ पे मैं 2 टाइप का पीसी बिल्डिंग के बारे में बताऊंगा, और क्यों आपको करना चाहिए और क्यों नहीं करना चाहिए ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, पहले मैं आऊँगा एक टाइप में जहाँ पे हम लोग प्रोसेसर और मदरबोर्ड को उतना भी कॉस्टली नहीं खरीदेंगे, लेकिन बाकी के जो कंपोनेंट्स है जैसे कि रैम, हार्ड डिस्क, ये कुछ, इसको हम लोग थोड़ा सा अच्छा खरीदेंगे। दूसरा होता है कि जहाँ पे हम लोग मदरबोर्ड और प्रोसेसर को अच्छा खरीदेंगे, लेकिन जो रैम है या फिर हार्ड डिस्क है वहाँ पे हम लोग थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे। तो दोस्तों, मैं पहले बिल्ड में आता हूँ जहाँ पे हम लोग रैम और प्रोसेसर को थोड़ा सा लो ग्रेडेड खरीदेंगे, और बाकी के जो फीचर्स है, बाकी के जो कंपोनेंट्स है, वहाँ पे हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे। तो इसका जो एडवांटेज है ये है कि आपको ज़्यादा रैम मिलता है, आपको ज़्यादा हार्ड डिस्क मिलता है, आपको एक अच्छा, अगर आप चाहो तो आपके बजट में एक अच्छा ग्राफिक्स कार्ड आ जाएगा। हाँ, आपका प्रोसेसर और मदरबोर्ड शायद उतना भी पावरफुल नहीं है, स्पेशली आपका प्रोसेसर उतना पावरफुल नहीं, क्योंकि मदरबोर्ड काम चला लेगा। लेकिन जो इसका एक नॉर्मली डिसएडवांटेज होता है कि जो आजकल के दिन में जो एक्चुअली आते हैं करंटली जो प्रोसेसर्स हैं मार्केट में, यानी कि राइजन, एएमडी का जो राइजन सीरीज़ है, या फिर इंटेल का जो कोर i7 या फिर कोर 6 जनरेशन है, यानी कि इंटेल 6 जनरेशन और राइजन सीरीज़ एएमडी का, इन दोनों से जो रैम वेरिएंट स्टार्ट हुआ है वो है DDR4। अगर आप अब जाकर आप सोच रहे हो कि मैं 16 GB रैम लूँगा, हार्ड डिस्क लूँगा, 2-3
4 TB का एक अच्छा सा ग्राफिक्स कार्ड लूँगा, लेकिन मैं प्रोसेसर खरीदूँगा इंटेल का 3rd जनरेशन, 2nd जनरेशन, 4th जनरेशन या फिर AMD का FX सीरीज़, तो जो प्रॉब्लम आप फेस करोगे वो है, पहले तो जब आप ये कोशिश करोगे कि आप अब जाकर आप मदरबोर्ड को एक्सचेंज करोगे, आप प्रोसेसर को और भी अपग्रेड करोगे, तो जब अब नॉर्मली ये बैकडेटेड जनरेशन से आप अपडेटेड जनरेशन में आओगे तो जो रैम आपका है ऑलरेडी DDR3 मेमोरी का, वो आपको यहाँ पे सेल करना होगा, और वहाँ पे आपको प्राइस मिलेगा या ना मिलेगा ये तो मैं नहीं जानता हूँ। तो डेफिनेटली दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि आप DDR3 सिस्टम से DDR4 में जाओगे तो रैम जो आपका ऑलरेडी है आपके पास प्रेजेंट, वो आपको बेचना होगा, क्योंकि वो DDR4 सिस्टम है। यानी कि अगर कोई नॉर्मल एग्जांपल मैं दे दूं, मैं करंटली यूज़ करता हूँ Core i3-2100 जो है 2nd जनरेशन का, वहाँ पे मेरा है 4 GB का DDR3 रैम। तो अगर मैं चाहूँ कि मैं 8th जनरेशन में शिफ्ट करूँगा तो मुझे मदरबोर्ड खरीदना है, प्रोसेसर खरीदना है और उसके साथ साथ नया DDR4 रैम खरीदना है। सेम चीज़ AMD वालों के लिए, अगर आप AMD FX सीरीज़ यूज़ कर रहे हो और अगर आप चाहते हो कि आप Ryzen में आओगे तो आपको DDR4 रैम फिर से खरीदना होगा। तो ये एक डिसएडवांटेज है। और ओवरऑल Core i3 या फिर पुराने दिनों के जो प्रोसेसर्स है उसका, स्पेशली AMD के लिए, उनका ओवरऑल परफॉर्मेंस उतना भी अच्छा नहीं है। तो दोस्तों, इसके बाद मैं आऊँगा नेक्स्ट टाइप के बिल्ड में, जो है जहाँ पे हम लोग और भी अच्छे क्वालिटी का प्रोसेसर और मदरबोर्ड खरीदेंगे जो लेटेस्ट अवेलेबल है, और रैम या फिर हार्ड डिस्क जो है यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे। तो सपोज मैंने सोच लिया कि मैं Core i5 का जो लास्ट जनरेशन रिलीज़ हुआ है वो है Core i5 8th जनरेशन, तो मैं ये खरीद रहा हूँ Core i5 8th जनरेशन, या फिर मैं Ryzen खरीद रहा हूँ Ryzen 5 और Ryzen 7। तो डेफिनेटली जो बोर्ड खरीदना होगा वो भी अपडेटेड बोर्ड होगा। अगर मैं Intel i5 8th जनरेशन की बात करूँ तो Z370, अगर मैं Ryzen की बात करूँ तो उसका सॉकेट है AM4। एनीवेज, तो यहाँ पे मुझे जो करना है, यहाँ पे डेफिनेटली मुझे थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा देना होगा और तब जाकर बजट थोड़ा सा कम होने वाला है बाकी कंपोनेंट्स के लिए। तो यहाँ पे शायद आपको रैम 16 GB नहीं खरीद सकते हो, आपको शायद रैम 8 GB का खरीदना होगा, हार्ड डिस्क शायद 1 TB का खरीदना होगा, और अगर आप चाहते हो कि आप कोई ग्राफिक्स कार्ड आप बहुत दिन से टारगेट कर रहे हो, शायद वो फुलफिल ना हो। लेकिन इसका एक बहुत अच्छा एडवांटेज है जो मैं कहूँगा अपकमिंग 5 ईयर्स के लिए आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। स्पेशली जो हमारा PC है पीछे में, इसमें है Core i7-6700K। अब इसका जो रैम स्टिक है वो है DDR4 2400 MHz। तो ये जो Core i7-6700K है और जो बोर्ड हम लोग यूज़ करें इसके साथ, अपकमिंग जो 5 साल आने वाले हैं वहाँ पे इसका परफॉर्मेंस जो होगा वो हमारे काम के लिए बहुत ही अच्छा होगा। और अगर दोस्तों मैं इसके बाद आऊँ कि फ्यूचर में क्या क्या हम लोगों को अपग्रेड करना होगा, क्योंकि हम लोग सब हमेशा चाहते हैं कि कंप्यूटर को और भी अपग्रेड करें, तो डेफिनेटली हम लोगों के पास अपग्रेडेशन का ऑप्शन रहेगा, क्योंकि DDR4 जो रैम सिस्टम है ये बहुत दिन तक चलने वाला है। तो मुझे नहीं लगता कि अपकमिंग 5 ईयर्स यानी कि आने वाले 5 सालों में DDR4 से DDR5 में हम लोग शिफ्ट करेंगे। मैं तो नहीं देख रहा हूँ कि हम लोग DDR4 से DDR5 में शिफ्ट करेंगे। शायद DDR4 का और भी ज़्यादा हायर मेगाहर्ट्ज़ का क्लॉक स्पीड हम लोगों को मिल जाए, लेकिन शायद DDR4 ही रहेगा। तो अपकमिंग 5 सालों के लिए मैं जब चाहूँ, अगर मेरे पास ऑलरेडी 16 GB रैम स्टिक है, तो अगर मैं चाहूँ तो मैं और एक 8 GB का रैम स्टिक खरीद कर इसमें डाल सकता हूँ और परफॉर्मेंस को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर सकता हूँ। शायद आपको हार्ड डिस्क में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा बिल्डिंग के टाइम में, लेकिन अब जब उसके बाद दोस्तों आप सोचोगे कि चलो और एक मेरे पास थोड़ा सा पैसा, मैं एक हार्ड डिस्क खरीद लूँ, तो अब चाहो तो अब 2 TB का हार्ड डिस्क खरीद सकते हो, क्योंकि हार्ड डिस्क का जो प्राइस है वो घट रहा है। पहले तो हार्ड डिस्क 2 TB लगभग 7000 में मिल रहा था, अब जाकर 5000 हुआ है। और आई बात ग्राफिक्स कार्ड की, तो ये इंटेली डिपेंड करता है आप कैसे गेमर हो, तो इसके बारे में मैं कुछ भी नहीं बता सकता। लेकिन हाँ, जैसे कि DDR4 सिस्टम और भी आगे जा रहा है, तो यहाँ पे PCI स्लॉट्स भी और PCI का बैंडविड्थ भी दिन ब दिन और भी अच्छा होता जा रहा है, और कंपनीज बायोस अपडेट भी दे रहा है उसके लिए। तो अगर आप चाहते हो कि ग्राफिक्स कार्ड चेंज करके दूसरा ग्राफिक्स कार्ड लगाओगे तो यहाँ पे भी आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो ये रहे दोस्तों 2 टाइप का PC बिल्ड गाइड। मुझे पता नहीं आपको ये वीडियो कैसा लगेगा, मैंने कोशिश किया है जितना और भी अच्छे से आपको वीडियो में बना सकूँ, आपको बता सकूँ। तो अगर आपको अच्छा लगा है दोस्तों ज़रूर लाइक कीजिए, अगर अच्छा नहीं लगा है तो ज़रूर डिसलाइक कर दीजिए, बाकी आपकी मर्ज़ी। लेकिन PC बिल्ड अब आने वाला है, तो यहाँ पे पोल है, आप ज़रूर बताइए कि कौन से प्राइस टैग के ऊपर मैं पहला बिल्ड बनाऊँ, क्योंकि उसके बाद और भी बिल्ड्स आने वाले हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, आपसे फिर मुलाकात होगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय नाउ।